हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम लोग देखने वाले हैं घर में जो हम लोग यूज करते हैं मिक्सचर मशीन, उसमें क्या फॉल्ट है और उसको हम कैसे रिपेयर कर सकते हैं। अभी हम लोग एक ग्राइंडर मशीन को खोले हैं। ये उसका ओवरलोड डिले है और उसमें फॉल्ट है कि ये जब चलता है तो उसमें नॉइज की साउंड आता है। अभी हम उसका सब कनेक्शन को खोल रहे हैं क्योंकि उसको रिपेयर भी करना है। अभी जो तार देख रहे हैं ये रिले के साथ कनेक्ट होता है, जो मिक्सचर या ग्राइंडर मशीन में जो ऊपर की साइड रहता है, डाउन की साइड। अभी हम जो उसका मिक्सचर मशीन की तीनों स्पीड की कनेक्शन खोल रहे हैं। अभी हम जो मेन सप्लाई कनेक्ट किया गया था और उसके साथ बॉडी को में जो अर्थ कनेक्ट किया गया था उसको भी हम खोल रहे हैं, क्योंकि बॉडी को हमेशा अर्थ कनेक्ट रहना ज़रूरी है। उसको हम अभी खोल अलग कर रहे हैं क्योंकि हमको मोटर को बाहर में निकालना है। अभी हम मिक्सचर मशीन में जो ऊपर में जो लगा रहता है उसको हम स्क्रू ड्राइवर की यूज करके उसको हम खोले, क्योंकि हमको मोटर को बाहर निकालना है। तो उस ऊपर में जो लगा हुआ था उसको हमको खोलना था। अभी हम मिक्सचर मशीन की बैक साइड में चारों स्क्रू को खोलना है। अभी चारों स्क्रू खोलने के बाद आराम से इस कवर को निकालना है, क्योंकि इसका अंदर कुछ रबर के वाशर भी दिया जाता है। अभी हम मिक्सचर ग्राइंडर की कवर को आराम से खोलिए, क्योंकि कहीं से वाइंडिंग में ना लगे। अगर वाइंडिंग में लग गए तो दिक्कत हो सकती है। अभी हम जो मिक्सचर ग्राइंडर की मेन मोटर है उसको हम अभी देख पा रहे हो खोल चुके हैं। ये साइड में जो है वाशर है उन लोग का। मिक्सचर ग्राइंडर की में जो वाइब्रेशन जो आता है उसको मिनिमाइज करने के लिए लगाया गया है। अब इसका फॉल्ट आपको दिखा रहे हैं। अभी आप देख पा रहे हो उसका जो आर्मेचर है ये हिल रहा है, क्योंकि इसका जो वाशर लगा रहता है ऊपर में वो कट गया है। ये जो नीचे गिरा है उसका वाशर सब कट गया है, इसीलिए ऊपर नीचे हो रहा था। अभी हम मोटर को स्टार्टर को अभी खोल रहे हैं। ऐसे हैमर का यूज करके हल्का हल्का से प्रेशर हैमरिंग करके अभी हम मोटर को स्टार्टर का अलग कर रहे हैं। और ध्यान रखें इसका अंदर एक तो बॉल लगा रहता है, वो कहीं गिर ना जाए। वो शाफ्ट की नीचे तरफ में लगा रहता है। अभी हम आपको दिखा दे एक तो बॉल बेरिंग है, छोटा सा बॉल लगा रहता है। अभी आप देख पा रहे हो यही बॉल एक तो लगा रहता है उसका नीचे में, क्योंकि ये जो आर्मेचर है उसको एडजस्टमेंट किया जाता है पीछे साइड से। अभी आप देखिए, हम वीडियो में लास्ट में उसको दिखाएंगे और बताएंगे भी क्यों इस बॉल बेरिंग को यूज किया जाता है। अभी
इसका ऊपर में यहाँ जो देख रहे हैं इसका ऊपर में बूस्ट अभी लगा है, लेकिन बूस्ट बूस्ट पूरा सूख गया है। उसको ऑयल दे के ऑयल देना चाहिए, मगर यहाँ पर सूख गया है, हम लोग ऑयल दे दिए। अभी आप देख पा रहे होंगे हम लोग वाशर को आर्मेचर है उसका ऊपर में फिटिंग कर चुके हैं 2 ठो वाशर को। अभी हम फिर से रीअसेंबल कर रहे हैं। अब हम देख रहे हैं अच्छा से फिट हो रहा है कि नहीं। अगर फिट हो गया तो हम लोग फिर से स्टार्टर को फिटिंग करेंगे। अभी हम जो बॉल छोटा सा बॉल जो बेरिंग है, जैसे बॉल एक तो गिरा हुआ है, उसको हम कैसे फिटिंग करते हैं बताएंगे। अभी हम बॉल को आर्मेचर की लास्ट एंड में रख के घुसाएंगे तो बॉल बेरिंग गिर जाएगा। ये सही तरीका नहीं है। आपको सही तरीका हम लोग अभी बताएंगे। लेकिन बॉल निकल के बाहर आ गया। उसको लगाने के पहले आप शाफ्ट के नीचे से थोड़ा सा ग्रीस लगा लीजिए। उसके बाद बॉल को वहाँ पर लगाइए, क्योंकि ग्रीस के साथ वो अच्छे से पकड़ बना के रखेंगे। उसके बाद हल्का से धीरे धीरे आप आर्मेचर को स्टार्टर के अंदर डाल दीजिए। ये सबसे आसान तरीका है बॉल को स्टार्टर के अंदर घुसाने का। अभी सब कंप्लीट होने के बाद अभी हम स्टार्टर को फिटिंग कर रहे हैं। हैमर से जो स्क्रू की जो होल की मेजरमेंट है उसको सही तरीके से हम लोग हैमर मार के फिट अच्छे से टाइट करके फिटिंग कर रहे हैं। अभी जो बॉल बेरिंग जो लगा है इस पोजीशन में हमारा बॉल बेरिंग है। अभी हम उसको नोट को खोल के स्क्रू को हल्का करके शाफ्ट की जो अलाइनमेंट है कहाँ पर सेट होना चाहिए उसको हम लोग यहाँ पर सेट करते हैं। शाफ्ट जो आर्मेचर लगा हुआ है वो आगे पीछे ज़्यादा ना हिले, इसीलिए पीछे तरफ से उसको एडजस्टमेंट किया जाता है और यहीं पर ही वो बॉल कनेक्ट होता है। अभी हम रीअसेंबल कर रहे हैं। अभी हम कार्बन बॉक्स को कार्बन होल्डर का अंदर घुसा रहे हैं। अभी हम एक ठो कार्बन बॉक्स को कार्बन होल्डर में कनेक्ट कर लिए हैं। अभी हम दूसरे साइड भी इसी तरह कर एक ठो कार्बन बॉक्स को कार्बन होल्डर के अंदर घुसा रहे हैं। अब इस साइड भी हम लोग ऐसे इस तरीके से लगा के कार्बन बॉक्स को कार्बन होल्डर के अंदर फिटिंग कर दिए हैं। और अभी हमारा स्टार्टर जो हिलने का प्रॉब्लम था जो शाफ्ट का वो रिपेयर हो चुका है। अभी हम एक तो सीरीज टेस्ट बोर्ड लेके आए हैं और उसका कॉइल ठीक है कि नहीं उसको भी चेक कर देंगे। ये बॉडी का साथ शॉर्ट है या नहीं है उसको भी हम एक बार चेकिंग कर लें, क्योंकि शाफ्ट हिल रहा था उसी वजह से चेकिंग करना ज़रूरी है। अभी हमारा सीरीज टेस्ट लैम्प ऑन हो गया है। अभी हम एक तो तीनों स्पीड की जो रेड, येलो और ब्लैक तीनों स्पीड की जो निकला हुआ है उसके साथ हम लोग सीरीज टेस्ट लैम्प से यूज करके देख पा रहे हो कॉइल ठीक है कि नहीं। अभी हम चेकिंग कर रहे हैं तो
1 2 3 तीनों कॉइल के साथ लैंप ग्लो कर रहा है। तो अभी तीनों कॉइल हमारा सही है और बॉडी के साथ नहीं, और बॉडी के साथ ये नहीं कांटेक्ट में है। मगर इतना आप कंफर्म हो जाने के बाद मोटर हमारा पूरी तरीके से अच्छे कंडीशन में है। तो हम अभी मिक्सचर ग्राइंडर को उसका कवर के साथ फिटिंग कर रहे हैं। ये पहला जो एक तो रबर का वाशर दिया जाता है। जब मिक्सचर ग्राइंडर चलता है तो वाइब्रेशन को कम करने के लिए सब वाशर दिया जाता है इसका अंदर में। अभी हम रीअसेंबल कर रहे हैं स्टार्टर को मिक्सचर ग्राइंडर के कवर के साथ। अभी हम स्टार्टर को सही पोजीशन में लगाए। उसके बाद जो वाशर दिया गया है 4 ठो रबर की वाशर है, वाइब्रेशन कम करने के लिए दिया जाता है और अच्छा कवर के साथ अच्छे से पकड़ बना के रखे। इसीलिए अभी हम उसका और बॉडी कवर लगाने वाले हैं। इस बात का ध्यान रखें जो चारों वाशर लगा है वो अच्छे तरह से इस होल का अंदर में फिटिंग रहना चाहिए, वरना जो स्टार्टर के अलाइनमेंट है वो बिगड़ सकती है। और अभी हम बाद में उसको दिखाएंगे। ये इसका स्पीड कंट्रोल स्विच है 1 2 3 स्पीड के लिए। अगर आपको मिक्सचर ग्राइंडर का ऊपर में कुछ भी नहीं समझ पाए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अभी हम चारों स्क्रू को अच्छे तरह से टाइटनेस करिएगा। करके अच्छे तरह से टाइटनेस करके उसके बाद कवर को लगाना है। अभी हम तीनों जो स्पीड की कनेक्शन है उसको कनेक्ट कर रहे हैं स्पीड रेगुलेटर के साथ, उसमें जो लगा हुआ है मिक्सी ग्राइंडर में। अभी हम मेन जो 3 फेज सप्लाई इनकमिंग उसी वायर को भी कनेक्ट करेंगे जिसमें पावर कनेक्ट होता है और मिक्सचर ग्राइंडर हमारा चलता है। इसी मेन पावर केबल को हम लोग कनेक्ट किए। फेज की वायर हम लोग कनेक्ट कर लिए हैं रेगुलेटर में, और ये अर्थिंग का वायर है। आप जब भी काम करें अर्थिंग का वायर हमेशा मोटर की जो स्टार्टर की जो बॉडी है उसके साथ हमेशा कनेक्ट रखिए। ये सेफ्टी पर्पज के लिए दिया जाता है। अगर मोटर में भी कोई फॉल्ट आए तो हमारा ह्यूमन हम जो ग्राइंडर चलता है वो सेफ रहे, इसीलिए अर्थिंग हमेशा कनेक्ट रखिए। अभी हमारा जो है ओवरलोड रिले है जो मिक्सचर ग्राइंडर में नीचे की तरफ लगाया जाता है। अभी हम उसको कनेक्ट करके बैक कवर को अच्छे तरह से फिटिंग कर लीजिए। अभी हम मिक्सचर ग्राइंडर को चला के दिखा रहे हैं आपको। अभी आप देख पा रहे होंगे स्पीड स्विच से हम लोग मिक्सचर ग्राइंडर अच्छे तरह से चल रहा है, कुछ वाइब्रेशन नहीं है, स्मूथ चल रही है। मोटर को शाफ्ट का आप देखिए। इसी प्रकार हमारा मिक्सचर ग्राइंडर कंप्लीट होता है रिपेयरिंग। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू।